So today I'm going to revise topics Gandhi Irwin Pact. So this pact was signed between when? After civil disobedience movement. So many people were arrested by the British as they broke down the laws made by the British. Near about 1 lakh people were in jail. So Pandit Nehru, Abdul Ghaffar Khan were in jail. Gandhiji wanted to release these political prisoners. So due to this, a pact was signed between Mahatma Gandhi and Lord Irwin, and it was signed on 5th March 1931. 5th March 1931, pact signed between Mahatma Gandhi and Irwin. Now, what were the provisions of this pact? Gandhiji asked Irwin to release the political prisoners. And Irwin asked Gandhiji to call back civil disobedience movement and to attend the first round table conference. So, is way say, oh, sorry, second round table conference. So, is way say, listen again, Gandhiji ne. सबसे पहले तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के बाद गांधी जी ने पॉलिटिकल प्रिजनर्स को रिलीज कराने की डिमांड रखी. अब पॉलिटिकल प्रिजनर्स में से पंडित नेहरू, अब्दुल गफर खान देवर इन जेल. गांधी जी आस्क्ड इरविन, सो ड्यू टू दिस अ पैक्ट वाज साइंड बिटवीन महात्मा गांधी एंड लॉर्ड इरविन. और उस पैक्ट को हम कहते हैं गांधी इरविन पैक्ट, एंड इट वाज साइंड on 5th March 1931, you have to learn the date and year. अब provisions क्या थी इस act की? गांधी जी ने सिर्फ इरविन को इतना बोला, release the political prisoners. इरविन asked गांधी जी to attend the second round table conference that would be held in London, क्योंकि first का Congress ने boycott किया था. तो इरविन asked गांधी जी to attend the second round table conference, जो कि London में होगी, और अपनी civil disobedience movement को आप वापस लो. टू प्रोविजंस बाय इरविन, और एक टू डिमांड्स इरविन की थी और एक डिमांड महात्मा गांधी जी की थी. अब गांधी जी वेंट लंदन आफ्टर कॉलिंग बैक हिज सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट. तो जब लंदन गए, देयर वर क्लैशेस बिटवीन महात्मा गांधी एंड बी आर अम्बेडकर ऑल्सो इन द सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, बिकॉज इन द सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस बी आर अम्बेडकर डिमांडेड separate electorate for the Dalits people. B.R. Ambedkar ne separate electorate manga tha. So Lord Irwin was on the side of Mahatma Gandhi. So Gandhi ji declared fast unto death. So wahi pe ek to inme clashes hue B.R. Ambedkar and Mahatma Gandhi ne for second round table conference mein. On the other hand, Gandhi ji got disappointed because in second round table conference, Irwin refused to release the political prisoners. When Gandhiji came back to India, he saw still Pandit Nehru, Abdul Ghaffar Khan in jail. So he decided to relaunch civil disobedience movement again. Ab unhone socha ki is movement ko dobara launch karte. Ab ye movement Gandhiji ne dobara launch ki. He relaunched this movement in 1932, after coming back from London. But this time people lost their faith and they did not join this movement, and civil disobedience movement was totally failed in 1934. ये movement पूरी तरह से fail हो गई in 1934. लोगों ने इस movement को join नहीं किया because they lost their faith. अब ऐसा क्या हुआ कि लोगों ने ज्वाइन नहीं किया? एंड हाउ पीपल पार्टिसिपेटेड दिस मूवमेंट? फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको पूछ सकते हैं पीजेंट्स के बारे में. हाउ पीजेंट्स पार्टिसिपेटेड दिस मूवमेंट? पीजेंट्स का पूछते हैं, इंडस्ट्रियल्स का पूछते हैं, लो कास्ट, हाई कास्ट एंड लो कास्ट हिंदूज, एंड देन वुमेन, एंड देन मुस्लिम, सबके बारे में आपको करना है. फर्स्ट ऑफ ऑल तो पीजेंट्स, हाउ पीजेंट्स पार्टिसिपेटेड सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट? तो इसमें हम कहेंगे पतिदार्स ऑफ गुजरात एंड जाट्स ऑफ उत्तर प्रदेश. यू हैव टू लर्न पतिदार्स ऑफ गुजरात
and Jats of Uttar Pradesh. If one mark, maybe two marks, maybe पूछ सकते हैं. Patidars of Gujarat and Jats of Uttar Pradesh were the active participants of this movement. Which movement? Civil disobedience movement. मैं अभी बात कर रही हूँ रिच पीजेंट्स की. अभी मैंने लिखा है पीजेंट्स, तो पीजेंट्स को हम टू पार्ट्स में बांट के करेंगे, रिच पीजेंट्स एंड पुअर पीजेंट्स. तो रिच पीजेंट्स में हम बताएंगे पतिदार्स ऑफ गुजरात एंड जाट्स ऑफ उत्तर प्रदेश वर द एक्टिव पार्टिसिपेंट्स ऑफ सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट. दे ज्वाइंड दिस मूवमेंट बिकॉज दे वर ऑन द व्यू दैट गांधी जी वुड हेल्प देम टू रिमिट देयर रेवेन्यू. बिकॉज सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट वॉज लॉन्च ड्यूरिंग द ईयर्स ऑफ डिप्रेशन. तो 1929 to 1932 के जो ईयर्स है ना वो ईयर्स ऑफ डिप्रेशन है इन द होल वर्ल्ड. तो दिस मूवमेंट वॉज लॉन्च ड्यूरिंग द ईयर्स ऑफ डिप्रेशन एंड रिच पीजेंट्स दे वर नॉट इन पोजिशन टू पे रेवेन्यू टू द ब्रिटिश गवर्नमेंट. दे ज्वाइंट सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट बिकॉज दे वर ऑन द व्यू दैट गांधी जी वुड हेल्प देम टू रिमिट देयर रेवेन्यू. But when Gandhiji called back civil disobedience movement while going London, he did nothing for these rich peasants. And he called back the movement. And when he relaunched this movement in 1932, these people lost their faith and they did not join this movement. ये movement आपको मैंने पहले ही बताया 1934 में total fail हुई थी. अब आगे poor peasants. Poor peasants जो थे they had their fight with rich peasants. Poor की तो लड़ाई ही rich के साथ थी. Because they wanted to remit their land rents. Rich peasants wanted to remit their revenue from the British. But poor peasants had their fight with the rich peasants. They wanted to remit their land rents from the rich peasants. But they were ignored by the Congress because Congress had good relations with the rich peasants. So that's why Congress did nothing for them because it did not want to spoil its relations with rich peasants. So Congress ne in logo ke liye kuch nahin kiya. So this is about poor peasants. How peasants participated this movement? So aapko short mein likhna hai rich peasants and then you have to tell about poor peasants. रिच में आप बता दोगे कि पतिदास ऑफ गुजरात एंड जाट्स ऑफ उत्तर प्रदेश एक्टिव पार्टिसिपेंट्स थे एंड दे जॉइंड दिस मूवमेंट बिकॉज ड्यू टू इयर्स ऑफ डिप्रेशन दे वर नॉट इन कंडीशन टू पे रेवेन्यू टू द गवर्नमेंट. तो उन्होंने इस मूवमेंट को ज्वाइन तो किया. तो जब गांधी जी ने मूवमेंट कॉल बैक की बिफोर गोइंग लंडन, जैसे गांधी अरविंद पैक्ट के बाद उन्होंने डिसीजन लिया था टू कॉल बैक दिस मूवमेंट, गांधी जी हैड नॉट कंसल्टेड विद दीज पीपल. He did nothing for these people and went to London to attend the second round table conference. When Gandhiji relaunched this movement, rich peasants lost their faith and they didn't join. Poor peasants ki to ladai hi rich ke saath thi because they wanted to remit their land rent. So Congress ke relations rich ke saath bahut acche the and it did not want to spoil its relations with them. That's why poor peasants were ignored by the Congress. तो इनको कहीं ना कहीं ये लोग ignore हो गए. Next अब आपको पूछ सकते हैं industrialist. How industrialist participated this movement? Industrialist ने इस movement में कैसे part लिया? तो आप बताओगे industrialist जो थे they were the active participants of civil disobedience movement and they were the financial supporter also. Financial supporter भी थे, active participants भी थे. They joined this movement because they wanted to get freedom of trade. During the First World War, British जो थे they imposed various restrictions on the trade activity. Now these industrialists they wanted the freedom of trade. That's why they joined this movement. उन्होंने इस movement को join किया कि गांधी जी would help them to get the freedom of trade from the British. But while going London, when Gandhi ji called back the civil disobedience movement, he didn't consult with the industrialists. तो इसमें हम नाम बता सकते हैं पुरुषोत्तम दास, ठाकुर दास, जी डी बिरला, ये एक्टिव पार्टिसिपेंट्स थे. गांधी जी didn't
did nothing for these people, and Gandhiji had not consulted with them when he went to London to attend the second round table conference. So after coming back from London, when he relaunched this movement, industrialists lost their faith and they didn't join this movement. Industrialists ne dobara is movement ko join nahi kiya tha jab Gandhi ji ne relaunch ki. They lost their faith and they didn't join this movement. Ab industrialists ke saath hi aap bata doge workers had their fight with industrialists. Workers ki ladai industrialists ke saath thi. Workers jo the, they wanted to reduce their working hours and increase their wages. So industrialists ke ladai no doubt with the British thi, but workers ki ladai jo thi, that was with industrialists. Kyunki workers apne working hours kam karana chahte the, wages badhana chahte the. So workers joined this movement that Gandhi ji would help them. Only in Nagpur region workers joined this movement. They were so attracted by Mahatma Gandhi, they started wearing Gandhian cap. Apne Nagpur region ke workers ke bare mein yahan pe batana hai bas. In other parts of India, workers didn't join this movement because Congress had good relations with industrialists and workers were always ignored by the Congress. Workers ko Congress ne hamesha ignore rakha, क्योंकि वर्कर्स की लड़ाई ही इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ थी और कांग्रेस के गुड रिलेशंस थे इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ. सो दैट्स व्हाई कांग्रेस ने वर्कर्स को हमेशा इग्नोर रखा. सिर्फ एक जगह आप बता सकते हो, नागपुर रीजन में वर्कर्स ने इस मूवमेंट को ज्वाइन किया था एंड दे स्टार्टेड वेयरिंग गांधीयन कैप. तो सिर्फ नागपुर रीजन आपने यहाँ पे बताना है, वहां के वर्कर्स ने ज्वाइन किया. रेस्ट पार्ट ऑफ इंडिया में वर्कर्स ने इस मूवमेंट को ज्वाइन नहीं किया बिकॉज कांग्रेस वर्कर्स को इग्नोर करती थी बिकॉज कांग्रेस हैड गुड रिलेशंस विद इंडस्ट्रियलिस्ट. तो दिस इज अबाउट इंडस्ट्रियलिस्ट. अगर आपको सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में इंडस्ट्रियलिस्ट के बारे में पूछे तो यू विल राइट बोथ इंडस्ट्रियलिस्ट एंड वर्कर्स. नेक्स्ट, हाई कास्ट हिंदूज एंड लो कास्ट हिंदूज. हाई कास्ट हिंदूज, तो इसमें आप बताओगे कांग्रेस ऑलवेज afraid from high caste Hindus such as Sanatanis. Congress hamesha high caste Hinduo se darti thi. Kin se? Sanatanis se. Congress always afraid from high caste Hindus such as Sanatanis. So did nothing for low caste Hindus. It was only Mahatma Gandhi from the Congress who said that Swaraj would not come till untouchability would not be eliminated. Gandhi ji ne kaha tha utni der swaraj nahi aayega jab tak untouchability eliminate khatam nahi ho jayegi. To Gandhi ji gave them the name of Harijans. Untouchables ko unhone Harijans ka name diya. He gave the name of Harijans to untouchables. Harijans means people of God. Hari bhagwan, jan log. Harijans, people of God. He gave them the name of Harijans. Gandhi ji wanted to give importance to the work of bhangis. Bhangis sweepers jo hote hain. He himself cleaned the toilets. To is way se Gandhi ji ne in logo ke work ko importance dene ke liye, to dignify the work of these people, he himself cleaned the toilets. So from the Dalits, B.R. Ambedkar demanded separate electorate. He started depressed classes association in 1930, and during the, I have told you that during the second round table conference, there were clashes between Mahatma Gandhi and B.R. Ambedkar due to separate electorate. So B.R. Ambedkar ne separate electorate manga tha. For Dalits, he was on the view that condition of these people would not be improved till they would not come in power. To aise views the B.R. Ambedkar ke ke logo ki condition utni der improve nahi hoegi jab tak ye log power mein nahi aayenge. So that's why he demanded separate electorate for these people. So Gandhi ji ne fast unto death declare kiya tha, I have told you. So between Mahatma Gandhi and B.R. Ambedkar ek pact sign hua tha, Poona pact. Use kehte hain Poona pact.
Poona Pact was signed between Mahatma Gandhi and B.R. Ambedkar in September 1932. जब लंदन से वापस आए थे ना गांधी जी, after attending the second round table conference, तो B.R. Ambedkar and Mahatma Gandhi में एक pact sign हुआ, known as Poona Pact. It was signed in September 1932. अब इस pact की provisions क्या थी? Seats were reserved for these people, for low caste people in government bodies, but these people had to be voted in general electorate, not in separate electorate. Inki seats reserved kar di gayi in government bodies, but these people had to be voted in general electorate, not in separate electorate. Aur saath mein later these people came to be known as SC and ST. Later, these people came to be known as SC and ST. Now listen again, Poona Pact was signed between Mahatma Gandhi and B.R. Ambedkar. So, is Poona Pact ki provisions kya thi? Seats reserved kar di gayi logo ke liye, jo untouchables the, unke liye seats reserved kar di gayi in government bodies. So, phir saath mein ye ek baat boli gayi ki these people had to be voted in general electorate, not in separate electorate. और साथ में कहा लेटर दिस पीपल केम टू बी नोन एज एस सी एंड एस टी. सो दिस इज अबाउट पूना पैक्ट. आई हैव टोल्ड यू अबाउट गांधीरबिन पैक्ट 5th मार्च 1931. फिर पूना पैक्ट भी मैंने बोला है सितंबर 1932. तो दिस इज अबाउट हाई कास्ट एंड लो कास्ट हिंदू. के हाई कास्ट हिंदू जो थे सनातनी कांग्रेस कहीं ना कहीं उनसे डरती थी एंड इग्नोर द लो कास्ट हिंदू. तो फ्रॉम द कांग्रेस गांधी जी ने कहा था कि स्वराज उतनी देर नहीं आएगा जब तक अनटचेबिलिटी को हम एलिमिनेट नहीं करेंगे. तो वो सब आपको मैंने बताया कि कैसे फिर इन्होंने इनकी सीट्स रिजर्व कर दी. पूना पैक्ट साइन हुआ था महात्मा गांधी एंड बी आर अम्बेडकर में. नेक्स्ट इज अबाउट वुमेन. वुमेन पार्टिसिपेटेड सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट. Women were the active participants of civil disobedience movement. When Gandhiji started this march, Sarojini Naidu was one of the women members who joined the march from the very beginning. He joined this march. When he started this march, there were only 78 volunteers. But when Gandhiji reached Dandi Coast, number reached to 2 lakh. Because on the way, women with their kids came out of their houses to listen to the speeches of Mahatma Gandhi, and women joined the salt march या डांडी march. Women ने civil disobedience movement को बढ़ चढ़ के join किया था. With their kids, women walked with Mahatma Gandhi. तो women were the active participants of this movement. On the other hand, मैं आपको ये भी कह रही हूँ कि Sarojini Naidu was one of the women member who joined this march from the very beginning. तो वुमेन एक्टिव पार्टिसिपेंट्स थी. अपने घरों से आई टू लिसन टू द स्पीचेस ऑफ गांधी जी, एंड वुमेन वॉक्ड विद महात्मा गांधी विद देयर किड्स. तो वुमेन वर द एक्टिव पार्टिसिपेंट्स ऑफ सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट. बट नो इम्पोर्टेंट पोजीशन वाज गिवन टू सरोजनी नायडू इन द कांग्रेस, बिकॉज गांधी जी हिमसेल्फ वाज ऑन द व्यू दैट वुमेन आर नॉट फिट फॉर पॉलिटिक्स. Women had to do only household work. So Sarojini Naidu, जो beginning से गांधी जी के साथ थी डांडी मार्च में, तो गांधी जी ने कहा कि women जो है ना, they are not fit for politics. Women को politics में नहीं आना चाहिए. They had to do only household work. So these were the views of Mahatma Gandhi. So it means women को भी कोई important position नहीं मिली. Sarojini Naidu was not given important position in the Congress. नेक्स्ट मुस्लिम्स. क्या मुस्लिम्स ने इस मूवमेंट को ज्वाइन किया? नो, मुस्लिम्स डिड नॉट ज्वाइन दिस मूवमेंट. मुस्लिम्स इस मूवमेंट में नहीं आए थे. ड्यूरिंग नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट मुस्लिम्स वर द एक्टिव पार्टिसिपेंट्स. यू नो इट वेरी वेल कि नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट वॉज लॉन्च्ड बाय महात्मा गांधी एंड अली ब्रदर्स. तो मिलके लॉन्च की थी. तब इनके जो रिलेशंस थे ना, बहुत फ्रेंडली थे. कांग्रेस एंड मुस्लिम लीग के रिलेशंस बहुत फ्रेंडली थे.
तो इन्होंने मिलके मूवमेंट लॉन्च की थी, नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट। अब नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट के बाद मुस्लिम्स जो थे ना कहीं कांग्रेस से कट ऑफ होते गए, बिकॉज व्हेन गांधी जी कॉल्ड बैक नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, ही डिड नॉट कंसल्ट विद अली ब्रदर्स। तो कहीं ना कहीं फीलिंग्स ऑफ एलिनेशन केम अमंग मुस्लिम्स। ऑन द अदर हैंड मुस्लिम्स वर ऑन द व्यू दैट कांग्रेस जो है ना दैट वॉज डोमिनेटेड बाई हिंदू महासभा, हिंदू महासभा जो थी दैट वॉज कमेटी ऑफ हिंदूज। तो कहीं ना कहीं ऐसे व्यूज थे मुस्लिम्स के कि कांग्रेस को हिंदू महासभा डोमिनेट करती है और हिंदू महासभा जो है वो हिंदुओं की कमेटी है, एंड कांग्रेस वुड डू नथिंग फॉर मुस्लिम्स। उनको लगता था कि कांग्रेस हमारे लिए कुछ भी नहीं करेगी और हमें सेकेंड नंबर पे, हमेशा हमें सेकेंड नंबर पे ही रखेगी। सो दैट्स वाई हम कहेंगे कि फीलिंग्स ऑफ एलिनेशन केम अमंग मुस्लिम्स, दे डिडंट जॉइन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। तो मुस्लिम्स की तरफ से थी, जैसे कांग्रेस की थी हिंदू महासभा, कांग्रेस थी हिंदुओं की, तो मुस्लिम्स आल्सो हैड फॉर्म्ड देयर ऑर्गेनाइजेशन नोन एज मुस्लिम लीग इन 1906, एंड इन दोज डेज द लीडर ऑफ दिस मुस्लिम लीग वाज मोहम्मद अली जिन्ना। मुस्लिम लीग वाज फॉर्म्ड इन 1906 में बनी थी, बट इन दोज डेज ड्यूरिंग द इयर्स ऑफ सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लीडर ऑफ दिस मुस्लिम लीग वाज मोहम्मद अली जिन्ना। तो जिन्ना डिमांडेड सेपरेट इलेक्टोरेट फॉर द मुस्लिम्स। जिन्ना आल्सो सेड दैट ही वुड गिव अप हिज डिमांड इफ सीट्स वर रिजर्व फॉर मुस्लिम्स वेयर दे वर इन मेजोरिटी। तो ऐसी डिमांड थी जिन्ना की कि हमारे, हमें भी सेपरेट इलेक्टोरेट चाहिए। साथ में जिन्ना ने बोला कि ही वुड गिव अप हिज डिमांड, अपनी डिमांड वो छोड़ देंगे इफ सीट्स वुड बी रिजर्व फॉर मुस्लिम्स इन द एरियाज वेयर दे वर इन मेजोरिटी। As the negotiation was going on, अभी कहते बातचीत चल रही थी, one of the leader of Hindu Mahasabha, M.R. Jaipur, one of the leader of Hindu Mahasabha, M.R. Jaipur, said that they would not do any kind of compromise with Muslims. तो एम आर जयकर ने मना कर दिया कि वो मुस्लिम्स के साथ तो कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। सो ड्यू टू दिस अब जिन्ना जो थे ही सेड दैट वी वांट सेपरेट स्टेट फॉर मुस्लिम्स। अब जिन्ना ने कह दिया कि उन्हें सेपरेट स्टेट चाहिए मुस्लिम्स के लिए। नो इट इज नाउ इट इज इट वाज नॉट पॉसिबल टू लिव इन सेम नेशन। He demanded separate state. अब जिन्ना ने separate state मांगी for Muslims. So India was divided into two parts, India and Pakistan. तो इस वजह से इंडिया की division हो गई। तो both Hindus and Muslims refused to live together. दोनों ने मना कर दिया था कि वो इकट्ठे नहीं रहेंगे। तो इस वजह से India was divided into two parts, India and Pakistan. तो ये यहाँ तक आपका chapter है till division. In this chapter, you have read about, first of all, the movements of Mahatma Gandhi. आपने एक नॉन सत्याग्रह मूवमेंट इन द बिगनिंग, देन अबाउट नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, देन अबाउट सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। तो आपने गांधी जी की थ्री मूवमेंट्स पढ़ी हैं इस चैप्टर में। तो तीनों का ही बेस हम अगर बात करें तो गांधी जी बिलीव्ड इन नॉन वायलेंस। तो हम अगर बात करें डिफरेंसेस की, तो व्हाट वाज द डिफरेंस बिटवीन नॉन कोऑपरेशन एंड सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में गांधी जी ने लोगों को बोला था नॉट टू कोऑपरेट ब्रिटिश। पहले तो मीनिंग में ही फर्क है। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट गांधी जी आस्क्ड इंडियंस नॉट टू कोऑपरेट ब्रिटिश। इन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट गांधी जी आस्क्ड इंडियंस टू ब्रेक डाउन द लॉज मेड बाय द ब्रिटिश। सिविल डिस में उन्होंने बोला कि आप लॉस जो ब्रिटिश ने लॉ बनाया ना उन्हें तोड़ दो। नेक्स्ट फिर हम कहेंगे नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट मुस्लिम्स वर द एक्टिव पार्टिसिपेंट्स। अभी मैंने बताया अली ब्रदर्स एंड महात्मा गांधी ने लॉन्च की थी। वेयर एज आप बताओगे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, अभी मैंने बताया कि सिविल डिस में तो मुस्लिम्स आए नहीं।
in civil disobedience movement Muslims didn't join the movement, Muslims ne is movement ko join nahi kiya tha. फिर हम बताएंगे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में कांग्रेस ने क्या मांगा, स्वराज. नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में सब कांग्रेस ने क्या मांगा, स्वराज. फिर इधर हम बताएंगे वेयर एज इन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट कांग्रेस डिमांडेड पूर्ण स्वराज, नॉन कॉपरेशन में उन्होंने स्वराज मांगा. एंड इधर सिविल डिस में हम कहेंगे कांग्रेस ने मांगा पूर्ण स्वराज, क्योंकि लाहौर सेशन में कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज मांग लिया था. तो नॉन कॉपरेशन में तो सिर्फ स्वराज ही मांगा था, अभी रिफॉर्म्स ही मांग रहे थे. व्हेयरएज इन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट कांग्रेस डिमांडेड पूर्ण स्वराज. फिर हम बताएंगे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट सिर्फ एक बार लॉन्च हुई थी, ठीक है. व्हेयरएज सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट टू टाइम्स लॉन्च हुई, अभी मैंने बताया कि दो टाइम लॉन्च हुई थी. लंदन से आने के बाद भी गांधी जी ने इस मूवमेंट को लॉन्च किया, रीलॉन्च किया था, बट ये मूवमेंट 1934 में टोटल फेल हुई थी. तो आपने बताना सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट टू टाइम्स लॉन्च हुई, व्हेयरएज नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट लॉन्च्ड फॉर वन टाइम. फिर आप बता दोगे कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जो थी दैट वाज लॉन्च्ड आफ्टर जलियांवाला बाग इंसिडेंट, व्हेयरएज सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट वाज लॉन्च्ड ड्यूरिंग द इयर्स ऑफ डिप्रेशन. अभी मैंने बताया था कि इयर्स ऑफ डिप्रेशन वर गोइंग ऑन 1928 से लेके 1932 के इयर्स जो है इन द वर्ल्ड हिस्ट्री नोन एज इयर्स ऑफ डिप्रेशन. तो नॉन कोऑपरेशन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट वाज लॉन्च्ड ऑन 12th मार्च 1930 को लॉन्च हुई थी. इट मींस इट वाज लॉन्च्ड ड्यूरिंग द इयर्स ऑफ डिप्रेशन. अगर आपको पूछा जाए कि गांधी जी ने सत्याग्रह मूवमेंट क्यों वापस ली, तो आपने बताना है कि सत्याग्रह मूवमेंट जो थी दैट वाज नॉट मास मूवमेंट and it was limited to the areas where Gandhiji visited. In other parts of India, people did not know about this movement. क्योंकि ये सत्याग्रह मूवमेंट उन्हीं एरियाज में स्प्रेड हुई थी ना जहाँ जहाँ गांधी जी ने सत्याग्रह राउंड्स लिए थे. यू नो इट वेरी वेल, चंपारण इन बिहार, खेड़ा इन गुजरात एंड अहमदाबाद इन अगेन इन गुजरात. तो इन्हीं के नाम क्या है, चंपारण वाले राउंड को हम क्या कहते हैं, इंडिगो प्लांटर्स मूवमेंट, वेयरएज हम खेड़ा वाले को कहते हैं पीजन सत्याग्रह मूवमेंट. अगर हम अहमदाबाद वाले राउंड की बात करें तो हम कहते हैं कॉटन मिल वर्कर्स मूवमेंट. तो अगर पेपर में पूछेंगे तो ऐसे पूछेंगे, ठीक है. आपको गांधी जी के सेशन भी याद होंगे, एक उनका सेशन जो था 1920 वाला सेशन, 1920 में टू सेशंस वर देयर, कांग्रेस के टू सेशंस थे. एक सेशन सितंबर में हुआ और एक सेशन दिसंबर में हुआ. सितंबर वाला कलकत्ता में हुआ, दिसंबर वाला नागपुर में हुआ. अब आपको याद रखना है सुप्रीम कोर्ट न्यू दिल्ली, कभी गलत नहीं होएगा. सुप्रीम कोर्ट न्यू दिल्ली, सुप्रीम कोर्ट मतलब सितंबर कलकत्ता में, नागपुर में दिसंबर मंथ में हुआ. इज इट क्लियर? तो ये कभी गलत नहीं होएगा. 1920 के सेशंस पेपर में मैप में पूछ लेने हैं उन्होंने. तो अगर आपको आता है सितंबर मंथ वाला सेशन आप लोकेट करो तो यू विल लोकेट कलकत्ता. अगर आपको आता है नवंबर मंथ वाला सेशन लोकेट करो प्लेस वेयर सेशन ऑफ 1920 दिसंबर मंथ वाज हेल्ड, तो यू विल लोकेट नागपुर. ये दो ही सेशन आपको करने हैं. और एक आपका है मद्रास 1927 वाला सेशन. थ्री सेशंस फोर मैप है आपके पेपर में, जो इस बार आपके बोर्ड के भी पेपर हैं, तो उसमें आपने थ्री सेशंस ही लर्न करने हैं मैप में. फर्स्ट इज ये सितंबर 1920, दिसंबर 1920, प्लेसेस आपको खुद लोकेट करनी है, कलकत्ता नागपुर. एंड देन अगर आपको 1927 का सेशन आए तो आपने मद्रास लोकेट करना है. फॉर दैट यू विल लोकेट मद्रास. Now is it clear? Revise the topic which we have done today.